लगा नहीं। फटाफट माचिस निकाल, माचिस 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 नहीं है यार भाई मेरे पास। तेरे पास माचिस है? नहीं है यार भाई। तेरे पास माचिस नहीं है यार? अरे यार मैं माचिस लेके आता हूँ, रुको। हाँ जल्दी हट। तो भाई सवेरा सवेरा इसलिए सारी दुकानें बंद है यार। अरे यार चलो हटाओ हटाओ इसको अब, चलो। ये क्या है? अरे ये तो लाइटर है यार। रुक जा, तू मुझे 100 रुपए दे, मैं तुझे तेरा भविष्य बताऊंगा। क्या बात कर रहा है? ये ले 100 रुपए, अब बता। तू जिसको फोन कर रही है वो फोन उठाते से देखो बोलेगा हेलो कौन। हेलो कौन? डॉक्टर साहब, आजकल पेशाब करते वक्त बहुत जलन होता है, मशीन खराब हो गया है। अरे जो मशीन में चेक करेंगे वो मशीन खराब हो गया, पागल कहीं के। भाई बोल। तेरा नाम क्या है? भाविन बाविन भाविन भाविन बाविन भ भूसड़ी वाला भ भाई। अरे भाई क्यों मार रहा? अरे यानी कल मेरी सेटिंग छेड़ दी। अरे तेरी तो कोई सेटिंग ही ना है। अरे फोन की सेटिंग छेड़ दी। मैं इतना चल रहा पूरी रात से। कहाँ गए? अरे बहू ऐसे नीचे क्यों पड़ी है? अरे ये बोल रही थी कि मैं पापा की परी हूँ, मैंने यूं करके उड़ाया तो उड़ी ही नहीं। अब नहीं पता क्यों सो रही है। भाग अर्जुन, अर्जुन तू भाग, भाग अर्जुन। क्या हुआ? धरती फट रही है, भाग जा। अरे जो तुम लोग ओयो में जाकर करते हो ना, वो हम झाड़िया में कर लेते हैं। नहीं बोला है? कट कट। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं। भैया मिर्ची कैसे दी? 10 रुपए की पाव भर। क्या भैया, ये तो तीखी नहीं है। ठीक ही नहीं है? अरे मैडम आपके शकल ना सूरत और फालतू की बातें कर रही हो आप। लगी ना दिखी, लगी ना दिखी। 100 रुपए की पाव। साफ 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 ठीक है। साहब पैसे नहीं चाहिए तो क्या चाहिए? खाना चाहिए? अरे क्या चाहिए बोल। अरे बोल मेरे को क्या चाहिए तेरे को? इस दुनिया में तुझे जो भी चाहिए ना मैं ला के दूंगा, बोल क्या चाहिए? उठाइए ना। हाँ बेबी। बेबी आज घर पर कोई नहीं है। हेलो बेबी, यहाँ तो ताला लगा हुआ है। बोला तो था घर पे कोई नहीं है। गुलिस्ता मेरी जान, मुझे रात ही पता चला आपके पापा दरोगा हैं, तो तुम क्या समझ रही हो मैं डर जाऊंगा? गांड फटी पड़ी है। पता मैं किस केस में फंसेंगे मुझे भी पता नहीं चल पाएगा। अब तुम्हें छोड़ूंगा तो तुम भी नाटक करोगी और दिखा दोगी 1 लाख का चिट्ठा खाए पड़े। फंस गए बहन का। भाई थोड़ा साइड हो ना। हेलो। सुनो, तुम माल लगती हो। तो फूक ले।
फूक तो मैं लूं, लेकिन मम्मी ने सस्ते नशे करने के लिए मना करा है। जब प्यार ही नहीं था। सुनो, हाँ मुझे मेरे स्वर्गवासी दादी ने कहा था कि बेटा जिस दिन तुझे तेरा पहला प्यार मिल जाए उसे ये रिंग दे देना। मिल ही नहीं रहा यार। जलते हुए रावण ने भीड़ से पूछा, सालो तुम्हारी बीवी तो नहीं उठाई थी मैंने जो हर साल जलाने आ जाते हो? तो भीड़ में से एक आदमी बोलता है, हमारी बीवी नहीं उठाई थी इसीलिए तो जलाने आ गए हैं। एक बार किसी महापुरुष ने बड़ी कमाल की बात कही थी, अभी याद नहीं आ रहा लेकिन जरूर कुछ कही थी। अरे ये प्यार मोहब्बत के चोचले छोड़ दिए हैं मैंने। क्यों भाई? अरे लड़कियों के भाई ना कुत्ते जैसा मारते हैं यार। अरे देखते भी नहीं कहाँ मार रहे। पिछली बार मिलने गया था तोड़ दी पीछे की। बात कर लिया करो मुझसे, क्या पता कल मैं सेलिब्रिटी बन जाऊं। भाई फोन लाया क्या? हाँ लाया ना भाई। हॉटस्पॉट ऑन करना। चल चल, अरे करना, अरे करना। जिम जाया करो, खा खा के पेट निकल आया है। तुम्हारा भी तो पेट निकल आया है। हाँ तो मैं माँ बनने वाली हूँ। तो मैं भी तो बाप बनने वाला हूँ। अरे भाई मुझे वीडियो बनानी है। चलना फिर करते। अरे पर अपने पास फोन ही नहीं है। टेंशन क्यों ले रहा है? मेरे पास है ना, नया लिया है। अच्छा बता, शादी की रात को क्या करते हैं? इतना नहीं पता, शादी की रात को लिफाफे में आए हुए पैसे गिनते हैं। हमारे यहाँ इतनी ज्यादा ठंड है कि क्या बताएं। 3 दिन हो गए, सूरज की माँ ने भी उसको बाहर नहीं निकलने दिया। क्या हुआ, आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? ये दुनिया भी कमाल की है ना, बर्बाद करने वाली चीजें कितनी खूबसूरत होती है। भाई हाँ भाई, कैसा है? ये मोबाइल का नया मॉडल आया है क्या? निकाल ले। लेना भाई। चलो भाई पैसे पैसे तो ले लेना यार कभी भी। मैं तो गिराक हूँ और गिराक तो भगवान का रूप होता है। हाँ ये तो सही है, पर हमारी इतनी औकात कहाँ कि हम भगवान को उधार दें।